नमस्कार दोस्तों। हाल ही में एसएससी ने सीजीएल के अंदर 14,500 वैकेंसी के लिए टायर 1 एग्जाम कंडक्ट कराया है, जो कि 12 सितंबर से 26 सितंबर के बीच में हुआ। इसके अंतर्गत कुछ बच्चों का एग्जाम एडमिनिस्ट्रेटिव और टेक्निकल इशू के कारण कैंसिल हो गया था। वो भी एसएससी ने 14 अक्टूबर को 44 अलग अलग सेंटरों पे ले जाकर कंडक्ट करा लिया है। और आज के दिन एसएससी ने 9 बजे सीजीएल की आंसर की जारी कर दी है। सभी बच्चे पोर्टल पर जाकर अपनी आंसर की चेक करें और जिनके नंबर कम आए हैं और जिनके ज़्यादा आए हैं, दोनों अपने फैमिली के साथ दिवाली सेलिब्रेट करें और इसे एक मोटिवेशन के तौर पर लेके चलें। धन्यवाद।